हार्डवर्क जमकर आंखों से निकले पानी, कड़क में हक पर हर पलट कर हारनी कभी मानी। सुबह मेरी फजर पड़े, हया चले कथा चले, नफरत को भी पता चले, मिजाज चले सम्मान चले, अपमान की कोई जगह न रहे, अमन का ही पैगाम चले। दोपहर कहाँ आराम करे, सौदान में नहीं विश्राम करे, आज का काम निकल करे, जो आज करना वो आज करे। उम्मत एहतजाज करे, फोकट लोग आवाज करे, खोटे लोग मजाक करे, असली लोग विश्वास करे। इसी तरह समाज चले, अपनी खिदमत आप करे, दूसरों की मदद साथ करे, दुश्मनों को माफ करे। नफरत से कुछ नहीं हासिल है, खुदा करे मोहब्बत मिले, ना जिसको कोई जुदा करे, अवाम के लिए मिसाल बने।